सड़क क्रॉस कर रहा है भाई। हाथी शेर सब, बाकी अभी शेर नहीं हमें मिले, तो शेर मिलेंगे। हमारी गड्डी के सामने तो गुजर रहे हैं आराम से तसल्ली नाल, क्योंकि ना आदत पड़ी है लोग बाग यहाँ पे टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं, तो अभी टेंशन फ्री घूम रहे हैं भाई। टेंशन फ्री इसलिए घूम रहे हैं क्योंकि अभी शेर नहीं है इस साइड में मेरे हिसाब से, क्योंकि शेर आवे फिर वो तो है ना पेल दे भाई, तुम्हें बताइए। तो बाकी बने रहिए वीडियो में, बाकी वो मज़ा नहीं आ रहा अभी यहाँ पे भी देख रहे